A very good morning 11th class and Jai Hind all of you. How are you class? I hope you are absolutely fine and this is a very good experience with you for your Zoom classes. And students, I hope you people have done your first chapter is completed in your notes. And today we will discuss your subject economics and chapter 2, that is collection of data. Students, in previous data, previous chapter and chapter 1st, you have learned that what do you mean by data. So data means it is a any figure which is collected by the investigation for पर्टिकुलर प्रॉब्लम्स. किसी भी प्रॉब्लम से रिगार्डेड कोई भी जो फिगर कलेक्ट करके लाते हैं, यानी पहले कोई प्रॉब्लम्स होती है, देन आफ्टर वी कैन कलेक्ट डाटा. सो डाटा मींस कोई भी फिगर, एंड स्टेटिस्टिक्स और डाटा इज सेम थिंग. इन योर बुक डाटा इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट. सो यू हैव बीन क्लियर व्हाट डू यू मीन बाय डाटा. So data means any figure, any quantity which are collected by the investigation or by the you. For example, number of students in a particular class, number of marks of the particular subject, total production of the firm, total population, national income of the country, unemployed person, illiterate person, all these things related to data. So students, data is a very important. Now question arise here that how can collection the data, how can collect the data. So students, data collection is a very important task because it is a first step of statistical method. I hope you people are aware also that there are 5 statistical steps or statistical methods, that is collection of data, organization of data, presentation of data, analysis of data, and interpretation of data. So in these 5 statistical methods, collection of data is a first and very important method. So before the discussion of collection of data, one things should keep in your mind, students, that why we collect data and when we collect data, some things keep in mind. This is known as, I have some points. The following are the steps which are to be taken to achieve purposeful results. What are the steps? जब भी हम कलेक्शन डाटा कलेक्शन करने जाते हैं तो कुछ स्टेप हमें फॉलो करने होते हैं विच आर वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप. बिकॉज इफ यू पीपल आर कलेक्टेड डाटा विदाउट दीज स्टेप्स, देन योर कंक्लूजन विल रोंग. सो योर स्टेप इज, फर्स्ट इज, व्हाट इज द प्रॉब्लम. प्रॉब्लम मींस कि प्रॉब्लम क्या है. जब तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी हम डाटा कलेक्ट नहीं करने देंगे. आप डाटा कब कलेक्ट करते हो, या कोई भी पर्सन कब कलेक्ट करता है डाटा, जब भी कोई उसको टास्क दे कि उसको प्रॉब्लम दे कोई. सपोज दैट क्लास है आपकी और मैंने आपको टास्क दिया अपनी कॉलोनी में टोटल नंबर ऑफ पर्सन काउंट करके लाना, तो प्रॉब्लम क्या होगा यहां पर कि आपको ये डाटा कलेक्ट करके लाना है. इट इज क्लियर टू स्टूडेंट. टू दीज फ्यू थिंग्स, व्हाट इज द प्रॉब्लम्स. नेक्स्ट, ऑब्जेक्टिव ऑफ इंक्वायरी. ऑब्जेक्टिव ऑफ इंक्वायरी, हम क्यों डाटा को कलेक्ट करते हैं. नेक्स्ट वन, स्कोप ऑफ इंक्वायरी, किस एरिया में से कलेक्ट करके लाना है. टाइमिंग ऑफ डाटा. नेक्स्ट वन, टाइमिंग ऑफ डाटा, कितना टाइम में हमें डाटा को कलेक्ट करना है. दीज थिंग्स इज अ वेरी इंपॉर्टेंट विच हैव बीन फॉलोइंग अस. नेक्स्ट है डिटर्मिनेशन ऑफ स्टैटिस्टिकल यूनिट, किस यूनिट में हम कलेक्ट कर रहे हैं. किलोमीटर भी हो सकती है, मीटर भी हो सकती है, रुपीज भी हो सकता है, क्वांटिटी टर्म में प्रोडक्शन भी हो सकता है, रुपीज की टर्म में कॉस्ट भी हो सकती है, प्रॉफिट भी हो सकती है, नंबर ऑफ पर्सन भी हो सकते हैं. इट इज डिपेंड ऑन इंक्वायरी और इट इज डिपेंड ऑन प्रॉब्लम कि हमें डाटा किस टाइप का कलेक्ट करना है. नेक्स्ट थिंग, टाइप ऑफ इंक्वायरी, देन कलेक्शन ऑफ डाटा. सो स्टूडेंट्स, व्हेन वी कलेक्ट द डाटा, देन वी हैव टू
some points with your mind. Then after we will go in the market or in the area where we collection the data. I hope this is clear. So collection of data means किसी भी problem से regarded market में जाके information collect करना. It is clear to students. I am repeating again. Collection of data means किसी भी problem से regarded which assign you with your teacher, with your superior, with your other boss and collect the information regarding to particular topics. It is known as collection of data. So students, after the collection of data, this is statistical inquiry. What do you mean by inquiry? Inquiry means it refers to the topic, to an investigation on a topic, any agency wherein relevant quantitative information is collected. So statistical inquiry kya hoga? Koi bhi investigation se regarded topic, jo bhi koi topic hoga, jo kisi agency ne, kisi person ne, us topic se regarded jo hum investigate karenge. Investigates means information collect karke lana. It refer to an investigation on an topic, on a topic, any agency very relevant quantitative information is collected. So students, collection of data is very very important. Statistical inquiry. Next thing, source of data. Source of data means how can collect or what are the source of data. There are two type of source of data. First is internal source and another is external source. What do you mean by internal source? Students, suppose that we have to collect the data. There are two forms. Internal source means suppose that koi company hai, उस कंपनी में किसी भी पर्सन को डाटा कलेक्ट करने के लिए इंफॉर्मेशन दी है. अब उसके पास दो ऑप्शन है. वो डिपेंड करता है कि कौन से ऑप्शन को ही और सी विल बी एडॉप्ट. एक ऑप्शन तो ये है कि वो कंपनी के विद इन ऑफिस से ही डाटा को कलेक्ट कर ले, वो तो हुआ इंटरनल सोर्स. और एक ये होता है कि कंपनी ने उसको टास्क दिया है कि कंपनी से बाहर जाए और वो मार्केट में से इंफॉर्मेशन लेके आए. फॉर एग्जाम्पल, सपोज दैट एक पर्सन को कलेक्शन डाटा कलेक्ट करने के लिए बोला कंपनी ने कि यू हैव टू कलेक्ट द कॉस्ट एंड प्रोडक्शन ऑफ द कंपनी. कंपनी में कितनी कॉस्ट आई है और कितनी प्रोडक्शन आई है. सपोज दैट मार्कर बनाने की कंपनी है. मार्कर बनाने की कंपनी में किसी पर्सन को या मैनेजर ने ये टास्क दिया है कि यू हैव टू कलेक्ट द डाटा अबाउट द प्रोडक्शन और अबाउट द कॉस्ट. तो वो कौन सा सोर्स होगा? इंटरनल. वो उसके लिए बाहर नहीं जाएगा, वो क्या करेगा? इंटरनल सोर्स है, मार्केट में जाकर प्रोडक्शन मैनेजर से और कॉस्ट मैनेजर से जाके पूछेगा कि कितनी कॉस्ट आई और कितनी प्रोडक्शन, और एक रिपोर्ट बना के अपने बॉस को दे देगा. तो ये कैसा डाटा हुआ बेटा? इंटरनल सोर्स ऑफ डाटा. यू कैन सी इंटरनल सोर्स इन एन ऑर्गेनाइजेशन व्हेन डाटा इज कलेक्टेड फ्रॉम इट्स रिपोर्ट एंड रिपोर्ट्स. डाटा कहां से कलेक्ट कर रहे हैं? In an organization, कोई भी कंपनी, when data is collected from its report and records, जब भी किसी reports और records से data collect करती है, for example, report on profit, report on sale, loss, production, cost, etc. It is clear to students. Suppose that अब देखिए आप लोग अपनी level से समझिए. मैंने किसी students को task दिया कि students you have to go in A block or maybe B block. और कलेक्ट करके लाइए हमें फिफ्थ क्लास में कितने सेक्शन हैं और कितने हमारे यहाँ पर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं. तो आप लोग क्या करोगे? आप अपने स्कूल के विद इन इंटरनल सोर्स है, क्योंकि आपको बाहर नहीं जाना. इंटरनल सोर्स में आप स्कूल में ही जाओगे. दो ऑप्शन होंगे आपके पास, या तो आप जाके बिल्डिंग में सर्च करोगे फिफ्थ क्लास के सेक्शन, या फिफ्थ क्लास के सारे कोऑर्डिनेटर रूम से रजिस्टर उठाओगे और उन रजिस्टर में से विद सेक्शन एंड विद नंबर ऑफ स्टूडेंट्स डाटा लिख के ले आओगे. तो वो डाटा हमने कहां से यूज किया? रिकॉर्ड से, क्योंकि स्कूल में ऑलरेडी रजिस्टरों में फिफ्थ क्लास का रिकॉर्ड है. आई होप दिस इज क्लियर टू स्टूडेंट्स. इंटरनल सोर्स व्हेन एन इन एन ऑर्गेनाइजेशन व्हेन डाटा इज कलेक्टेड फ्रॉम इट्स रिपोर्ट एंड रिकॉर्ड. तो सपोज मैंने स्टूडेंट्स को कलेक्ट करने के लिए बोला डाटा, फिफ्थ क्लास का डाटा कलेक्ट करके लाना है, और डाटा क्या होगा? हाउ मेनी नंबर ऑफ स्टूडेंट इन द फिफ्थ क्लास विद सेक्शन, कितने सेक्शन है और कितने. तो आप लोग कौन सा सोर्स यूज करोगे? इंटरनल सोर्स, बिकॉज आप लोगों को बाहर जाने की नीड नहीं है. विद इन स्कूल ही यू कैन कलेक्ट द डाटा. आई होप दिस पॉइंट से थिंग्स. नाउ वी आर कमिंग ऑन द सेकेंड पॉइंट, दैट इज एक्सटर्नल सोर्स ऑफ डाटा. व्हाट डू यू मीन बाय एक्सटर्नल सोर्स ऑफ डाटा?
इन एक्सटर्नल सोर्स ऑफ डाटा इट रेफर टू द डाटा कलेक्टेड फ्रॉम आउटसाइड. दीज आर कीवर्ड ऑफ द एक्सटर्नल सोर्स ऑफ डाटा. हाउ कैन दिस कीवर्ड? बिकॉज फ्रॉम इट्स रिपोर्ट एंड रिकॉर्ड, ये विलीन हो गया. और ये क्या हुआ यहां पर? इन एक्सटर्नल सोर्स ऑफ डाटा इट रेफर टू द डाटा कलेक्टेड फ्रॉम आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन, यानी ऑर्गेनाइजेशन के विधिन नहीं. अब आपको जो डाटा ऑर्गेनाइजेशन से बाहर से कलेक्ट करके लाना है, दिस इज नोन एज एक्सटर्नल सोर्स ऑफ डाटा. फॉर एग्जाम्पल, सेम मैं दोनों एग्जाम्पल आपको मैंशन करूंगा. सपोज दैट कंपनी में जो बॉस है, मैनेजर है, उसने टास्क दिया कि सर्च करके लाओ मार्केट में किस प्रोडक्ट की डिमांड इंक्रीज हो रही है, या हमारे प्रोडक्ट में क्या लोग, कैसे लोग सेटिस्फाई हैं, या हमारे प्रोडक्ट में क्या ऐसा चेंज हो कि लोग उसकी डिमांड करें. अब इस सिचुएशन में क्या होगा? एक्सटर्नल सोर्स क्यों है? क्योंकि वो विद इन कंपनी नहीं उसको काउंट कर सकता. ही और सी हैव टू गो इन द मार्केट, देन आफ्टर ही आस्किंग द क्वेश्चन इन डिफरेंट पर्सन और डिफरेंट कंज्यूमर, देन आफ्टर ही प्रिपेयर अ रिपोर्ट एंड सबमिटेड देयर बॉस. यानी उसको मार्केट जाना होगा, मार्केट में से या आउटसाइड ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन और कंपनी, वो मार्केट में से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके लाएगा और देन आफ्टर सबमिट देयर बॉस. तो दिस इज क्या हुआ? दिस इज अ एक्सटर्नल सोर्स ऑफ डाटा. और अगर आपके लेवल से लें, सपोज दैट मैंने बोला कि स्टूडेंट्स यू हैव टू कलेक्ट द डाटा नंबर ऑफ बुक सेलर इन द मोदी नगर, तो आप लोगों को मैंने क्या, ये दिस इज योर प्रॉब्लम. प्रॉब्लम क्या होगी कि आपको काउंट करनी है कि मोदी नगर में बुक सेलर कितने हैं. अब आप विद इन स्कूल में बैठ के नहीं काउंट कर सकते. यू हैव टू गो इन द डिफरेंट पार्ट ऑफ मोदी नगर और देन आफ्टर कलेक्ट द सो. तो विद नेम लिख के आप लेके आएंगे, सर गोविंदपुरी में इतनी बुक सेलर है, आदर्श नगर में इतनी है और अदर एरियाज में इतनी बुक सेलर है. तो दिस इज अ नोन एज एक्सटर्नल सोर्स ऑफ डाटा. आई होप सोर्स ऑफ डाटा इज अ वेरी वेरी क्लियर टू स्टूडेंट्स. सोर्स ऑफ डाटा मीन्स देर आर टू टाइप ऑफ सोर्स ऑफ डाटा. आई एम रिपीटेड अगेन, इंटरनल सोर्स एंड एक्सटर्नल सोर्स ऑफ डाटा. इन इंटरनल सोर्स डाटा कलेक्टेड विद इन द ऑर्गेनाइजेशन, आइदर इज फाइल, आइदर इज रिकॉर्ड, आइदर इज रिपोर्ट, किसी से भी कलेक्ट कर सकते हैं. एंड एक्सटर्नल सोर्स ऑफ डाटा विच डाटा कलेक्टेड आउटसाइड ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. इट इज क्लियर? नाउ इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, एक्सटर्नल सोर्स ऑफ डाटा कैन बी ऑब्टेन फ्रॉम, देर आर टू मेथड्स, प्राइमरी सोर्स ऑफ डाटा एंड सेकेंडरी सोर्स ऑफ डाटा. यू कैन से व्हेन यू कलेक्ट द एक्सटर्नल डाटा देर आर टू ऑप्शन, आइदर इज प्राइमरी और आइदर इज सेकेंडरी सोर्स. सो वी हैव टू सोर्स ऑफ कलेक्टिंग डाटा, प्राइमरी सोर्स एंड सेकेंडरी सोर्स ऑफ डाटा. और यू कैन से देर आर टू टाइप ऑफ डाटा. हाउ मेनी टाइप ऑफ डाटा? टू टाइप, primary and secondary. Students, in primary data, data collected by the investigation. जब investigation खुद data collect करके आता है, it collected itself. It is known as primary data. In primary data, इट रेफर टू दोज डाटा विच आर कलेक्टेड बाय द इन्वेस्टिगेशन हिमसेल्फ. इट इज नोन एज प्राइमरी डाटा. यू कैन से प्राइमरी डाटा इट रेफर्स टू, इट रेफर्स टू दोज डाटा विच आर collected by the investigator. Itself. On the other hand, secondary data which are it refer to those data which
आर कलेक्टेड विच हैव बीन कलेक्टेड सो स्टूडेंट्स दिस इज अ डिफरेंस बिटवीन प्राइमरी डाटा एंड सेकेंडरी डाटा. प्राइमरी डाटा इट रेफर टू दोज डाटा विच आर कलेक्टेड बाय द इन्वेस्टिगेशन इटसेल्फ. जब भी इन्वेस्टिगेशन किसी डाटा को कलेक्ट करने जाता है फर्स्ट टाइम, सपोज दैट आपको डाटा दिया और आपको प्रॉब्लम्स दी सॉरी और प्रॉब्लम्स रिगार्डेड आप डाटा कलेक्ट करने गए और वो डाटा कभी भी कलेक्ट नहीं हुआ है, तो यू आर अ इन्वेस्टिगेशन एंड यू हैव टू कलेक्ट अ फर्स्ट टाइम डाटा. दिस इज अ ओरिजिनल डाटा. प्राइमरी डाटा इज नोन एज ओरिजिनल डाटा बिकॉज इट इज कलेक्टेड इज अ फर्स्ट टाइम. एंड सेकेंडरी डाटा इट रेफर टू दोज डाटा विच हैव बीन कलेक्टेड ऑलरेडी समवन अदर एल्स. इट इज नोन एज सेकेंडरी डाटा. इन सेकेंडरी डाटा फॉर टेक्स अ सेक ऑफ सिंपलिसिटी एग्जाम्पल, सपोज दैट मैंने आपको दो टास्क दिए, एक टास्क में तो अभी जो एग्जाम्पल सेम लेते हैं कि मोदीनगर में नंबर ऑफ बुक सेलर की सोप काउंट करके आओ, तो दिस इज अ प्राइमरी डाटा बिकॉज वो कलेक्ट नहीं है. आप फर्स्ट टाइम जा रहे हो और खुद जाओगे और कलेक्ट करके लेके आओगे. इट इज क्लियर टू स्टूडेंट. सेकेंड थिंग्स, मैंने आप लोगों को टास्क दिया कि स्टूडेंट गो थ्रू इंटरनेट एंड काउंट द नेशनल इनकम ऑफ 2001 to 2011. तो यू हैव टू यूज हेयर सेकेंडरी डाटा बिकॉज आप अब नेशनल इनकम काउंट नहीं कर रहे हैं, वो ऑलरेडी रिकॉर्ड में काउंट है और आप उसको यूज कर रहे हैं. दिस इज नोन एज सेकेंडरी डाटा. इन सेकेंडरी डाटा विच डाटा आर कलेक्टेड ऑलरेडी अदर वन, किसी भी पहले पर्सन से कलेक्ट हो उसको बोलते हैं सेकेंडरी डाटा. आई होप दिस इज क्लियर टू स्टूडेंट्स. नाउ वी आर एबल टू डिफ्रेंशिएट बिटवीन प्राइमरी डाटा एंड सेकेंडरी डाटा. So in primary and secondary data, we can differentiate primary and secondary data. So students, primary data, you are aware that primary data, which data is collected by the investigation on first time, and secondary data, which data is collected by someone other and it is collected already in office file, record, report of the government, etc. So students, you can see differentiate. Primary data are original. Why it is original? As these are collected by the investigator himself. क्योंकि investigation इसको खुद जाकर market से search कर रहा है, so you can see this is the original data. क्योंकि इसमें क्या है कि originality है, आप खुद collect करके ला रहे हो जिस problem से related हो. So you can say primary data are original. As these are collected by the investigation himself. On the other hand, सेकेंडरी डाटा आर नॉट ओरिजिनल एज द इन्वेस्टिगेटर ऑब्टेन सच डाटा फ्रॉम समवन एल्स रिकॉर्ड. इन सेकेंडरी डाटा इसको आप ओरिजिनल क्यों नहीं बोलेंगे, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन उसको यूज तो कर रहा है लेकिन किसी और के रिकॉर्ड से, मे बी वो किसी और ने अपने पर्पज से कलेक्ट कर रखा हो और आपका पर्पज कोई और हो. समझ आया नहीं यार? सपोज दैट आपने जो भी प्रॉब्लम्स आपको दी हैं वो कोई और हो सकती हैं, और जिसका डाटा आप यूज कर रहे हो उसने किसी और प्रॉब्लम को लेके रिकॉर्ड इकट्ठा कर रखा हो, तो वहां पर क्या होगा कि कंक्लूजन एग्जैक्टली नहीं आएगा. सो इसी बेसिस पे आप क्या बोल सकते हैं, द इंफॉर्मेशन ऑब्टेन थ्रू प्राइमरी डाटा इज मोर एक्यूरेट. व्हाई इट इज मोर एक्यूरेट, बिकॉज इट इज कलेक्टेड हिमसेल्फ. इसको आप खुद कलेक्ट कर रहे हो तो आपको ये बिल्कुल सही लगेगा, ये एक्यूरेट होगा, इसमें कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि आप उसको खुद कलेक्ट करके ला रहे हैं. तो यू कैन से ये वन मार्क्स में क्वेश्चन आ जाता है, विच डाटा इज मोर एक्यूरेट. प्राइमरी डाटा इज ऑब्टेन थ्रू प्राइमरी डाटा इज मोर एक्यूरेट. एक्यूरेट मीन्स बिल्कुल एग्जैक्टली राइट डाटा. व्हाई इट इज एक्यूरेट, बिकॉज इट इज कलेक्टेड बाय द इन्वेस्टिगेशन हिमसेल्फ. अगर वो खुद ही कलेक्ट कर रहा है तो इसमें कोई प्रॉब्लम होगी नहीं.
नोट परफेक्टली करेक्ट, सेकेंडरी डाटा इज नोट परफेक्टली करेक्ट, मे बी ये रॉन्ग हो, जिसने कलेक्ट कर रखा हो वो गलत, देखो वो बात अलग है बेटा, अगर आप गवर्नमेंट के डाटा यूज करते तो वो तो गलत नहीं होंगे, बट कभी कभी हम किसी भी पर्सन का डाटा उठाकर यूज कर सकते हैं, सो वो गलत मैं नहीं बोला उसको, लेकिन ऐसा हो सकता है कि उसने किसी और पर्पज के लिए कलेक्ट किया और आपने उसको यूज कर लिया हो जबकि आपका कोई और पर्पज है. सो यू कैन से प्राइमरी डाटा इज अ मोर एक्यूरेट व्हाइल सेकेंडरी डाटा इज नॉट परफेक्टली यूजेबल. इट इज क्लियर टू स्टूडेंट. नेक्स्ट वन, इट रिक्वायर मोर लेबर टाइम एंड कैपिटल. ये प्राइमरी डाटा की डिमेरिट भी है बेटा. इन प्राइमरी डाटा इन्वेस्टिगेशन को खुद जाना होगा तो उसको टाइम भी लगेगा, उसका लेबर भी बहुत सारी लग सकती है अगर उसका डाटा वाइडर हो, बहुत बड़ा डाटा उसको कलेक्ट करना हो बहुत बड़े एरिया में, और उसकी कैपिटल यानी पैसा भी उसका ज्यादा लगेगा. इफ वी आर टॉकिंग अबाउट सेकेंडरी डाटा, इट आर ऑलरेडी करेक्ट डाटा हैज नॉट रिक्वायर्ड सच थिंग्स. सेकेंडरी डाटा में क्या है कि ये ऑलरेडी कलेक्ट होता है. इट इज क्लियर टू स्टूडेंट्स. इन सेकेंडरी डाटा इट इज ऑलरेडी कलेक्टेड, तो इसमें अगर ऑलरेडी कलेक्ट है तो ना ही तो ज्यादा टाइम लगना है, आप नेट पे से सर्च करो या किसी पर्सन के पास जाओ फाइल उठाओ और ले आओ, उसमें ना ही ना ज्यादा लेबर लगेगी, ना ही उसमें टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है और ना ही उसमें कैपिटल इन्वेस्ट होगी. लास्ट वन एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, देयर इज द पॉसिबिलिटी ऑफ पर्सनल ट्रेजरी. व्हाट डू यू मीन बाय पर्सनल ट्रेजरी मींस, जब आप डाटा को कलेक्ट करके ला रहे हो तो इट इज पॉसिबिलिटी इन प्राइमरी डाटा यू कैन टेक योर पर्सनल बिहेवियर इंक्लूड इन दिस. यानी जब भी आप प्राइमरी डाटा को कलेक्ट करके ला रहे हो आप ऑन द स्पॉट जा रहे हो और आप अपने मेथड से उसको कलेक्ट कर सकते हो. पर्सनल प्रीजडिक मींस अपनी भी वहां पर माइंड लगा सकते हो. सपोज दैट फॉर एग्जांपल आपको डाटा कलेक्ट करने के लिए मैंने भेजा कि किसी भी एरियाज में लोगों की आपको नेशनल लोगों की मंथली इनकम काउंट करना है. इट इज क्लियर. अब ये कैसा प्रॉब्लम है बेटा, मंथली इनकम अगर आप किसी से पूछोगे तो आपको डायरेक्ट आंसर नहीं देगा. इट इज क्लियर. अब इसमें आप पर्सनल प्रीजडिक क्या लगाओगे, सपोज दैट डाटा आपको कलेक्ट करने के लिए बोला भी जाके पर्सनल लोगों की इनकम काउंट करके बताओ मुझे, और आपको 50 फैमिलीज में जाना है फॉर कलेक्शन ऑफ डाटा. इट इज क्लियर टू स्टूडेंट्स. अगर आप 50 फैमिलीज में जाओगे डाटा कलेक्ट करने के लिए तो इन 50 फैमिलीज में आपको डाटा कलेक्ट करके लाना है कि इनकी इनकम बतानी है. अब वो बंदे इनकम एक ऐसी चीज होती है स्टूडेंट्स, वो हेरिटेज होंगे वो नहीं बताएंगे. उस सिचुएशन में आप पर्सनल प्रीजडिक कैसे अप्लाई करोगे, आप पर्सनल प्रीजडिक कैसे अप्लाई करोगे कि बोल सकते चलो आप मत बताइए कितना है, मैं आपको ऑप्शन देता हूं कि आपकी सैलरी 20,000 to 30,000 के बीच में है या 30,000 to 40,000 के बीच में है या 40,000 to 50,000 के बीच में है या अदर, तो उसमें एक टिक लगा दो. तो इस सिचुएशन में लोग आपको इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं. तो बेटा यहां पर डाटा कलेक्ट करते हुए आपने क्या किया, देयर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ पर्सनल प्रीजडिक, आपने अपनी प्रीजडिक लगा दी यहां पर कि चलिए ऐसे डाटा नहीं निकलता तो हम ऐसे इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लेंगे. आई होप इट इज क्लियर. बट देयर इज नो सच पॉसिबिलिटी because there is no such possibility in secondary data because data have been already collect. इसमें personal prejudice कहाँ लगाओगे, ये तो already collect है. So students, I think this topic is very very clear to you. This is a collection difference between primary data and secondary data. So there are four difference. You can see again in primary data, data is original because it is collected by the investigation himself. And secondary data, it is collected by the obtained data such from someone else record, किसी और के record से use कर लेना, this is known as secondary data. This data is more accurate, it is not perfectly accurate because it is collected already, ये पहले से collect करके रखा हुआ है. Next one, primary data require more labor, more capital and more time consuming process because investigation कलेक्ट हिमसेल्फ इन फर्स्ट टाइम, ये फर्स्ट टाइम है और ये सेकेंड हैंड डाटा है बिकॉज इट इज कलेक्टेड बाय द अदर, और इसमें कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, ना ही ज्यादा कैपिटल लगती है, ना ही ज्यादा इसमें टाइम कंज्यूमिंग है, ना इसमें लेबर लगती है. नेक्स्ट वन, देयर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ पर्सनल प्रीजडिक इन प्राइमरी डाटा. प्राइमरी डाटा में पर्सनल प्रीजडिक लगती है वेयर एज देयर इज नो सच पॉसिबिलिटीज बिकॉज सच डाटा इज कलेक्टेड बाय द ऑलरेडी एल्स. It is clear to students. Now, next topic is method of collecting primary data. How can collect the primary data? Method of collecting of primary data. यानी primary data को collect करने के क्या method हो सकते हैं? It is clear to students.
I have already explained what do you mean by primary data, what do you mean by internal source, external source. Students, now we will discuss that method of collecting primary data, or you can say how can collect primary data. Primary data which are collected by the investigation himself, यानी वो डाटा primary data का आपको पहले definition आना चाहिए. Primary data which data collected by the investigation himself, जिस डाटा को investigation खुद जाके market में collect करता है. It is clear. अब कैसे वो collect कर सकता है? So he have various option and he or she can be adopt anyone or maybe more than one. So first is direct personal investigation. Direct personal investigation means जो investigation होगा, investigation means जो person data को collect करता है. It is clear to student. So direct personal investigation means investigation go to himself on the spot and meet the pupil on different where the field of inquiry. यानी डायरेक्ट पर्सनल इन्वेस्टिगेशन में जो डाटा को कलेक्ट कर रहा है वो पर्सन ऑन द स्पॉट खुद वहां पे जाएगा और उन लोगों से मिलेगा जिन लोगों से उसको डाटा कलेक्ट करना है, और वहां तक मिलेगा जहां तक डाटा कलेक्शन करने का उसका इंक्वायरी है. सपोज दैट ये एरिया है, क्लियर, इस स्टेट में या इस विलेज में या इस स्टेट में या सिटी में जो भी उसका इन्वेस्टिगेशन एरिया है, इन्वेस्टिगेशन एरिया में वो पर्सन खुद जाएगा, खुद जाके कलेक्ट करेगा. सो इट इज नोन एज डायरेक्ट पर्सनल इन्वेस्टिगेशन. आई होप दिस इज क्लियर टू स्टूडेंट्स. क्लियर. नेक्स्ट वन, इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन. व्हेन डायरेक्ट इन्वेस्टिगेशन पर्सनल इन्वेस्टिगेशन इज नॉट पॉसिबल, देन स्टेटिशियन यूज इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन. इन इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन डिफरेंट क्वेश्चनियर मेल, यानी आपसे क्वेश्चन बना लिया जाएगा और आप डिफरेंट एरियाज में उसको सेंड कर दोगे, आइदर इज पर्सन आइदर इज पोस्ट, और उनसे इंफॉर्मेशन मंगा लोगे वहां से. यानी उसको डायरेक्ट नहीं जाना, इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन, वो खुद ना जाकर वहां से इंफॉर्मेशन बाय द रिकॉर्ड या बाय द हेल्प ऑफ एनी लिस्ट क्वेश्चन कुछ भी करके वो मंगा सकता है. इट इज नोन एज इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन. आई होप दिस इज क्लियर टू स्टूडेंट्स. इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन में ऐसे ही मंगा लेना इंफॉर्मेशन, खुद ऑन द स्पॉट प्रेजेंट ना होकर. इट इज क्लियर. नेक्स्ट वन, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इंफॉर्मेशन फ्रॉम लोकल सोर्स और करस्पोंडेंट्स. लोकल सोर्स और करस्पोंडेंट्स, इट इज डिपेंड इट दिस मेथड यूज बाय द गवर्नमेंट. गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट में सबसे ज्यादा यूज होता है, और इसमें क्या होता है, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करती है बाय द लोकल सोर्स. सपोज दैट बहुत बड़ा एरिया है, इन्वेस्टिगेशन खुद नहीं जा सकता. सपोज फॉर एग्जाम्पल यूपी का, यूपी में 78 के आसपास डिस्ट्रिक्ट हैं, और उन डिस्ट्रिक्ट से सपोज डाटा कलेक्ट करना है, तो जो योगी जी हैं वो सारे में से नहीं जा सकते. वो क्या करेंगे, उन्होंने अपने डिफरेंट लोकल सोर्सेस, यानी यू कैन से डिस्ट्रिक्ट मैनेजर, जो डीएम होता है, हर डिस्ट्रिक्ट में डीएम होगा. इट इज क्लियर टू स्टूडेंट. और डीएम या उसको क्या बोल रहे हैं, करस्पोंडेंट्स. वो क्या करेंगे, उन लोकल करस्पोंडेंट से बोलेंगे कि भी कलेक्ट कर लो. सपोज दैट योगी जी ने मंगाया कि हमें अपनी स्टेट में एजुकेशन सिस्टम पे या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट का रिकॉर्ड चाहिए उनको. इट इज क्लियर कि कितने कनेक्शन है. वो क्या करेंगे, अपने जो सोर्स है फ्रॉम लोकल सोर्स, उनके लोकल सोर्स क्या हुए, हर एक स्टेट में जो डीएम है उनसे मंगा लेंगे. यानी उस सिचुएशन में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट अप्लाई नहीं हो सकता, डायरेक्ट में वो पूरे यूपी में नहीं घूम सकते. इस सिचुएशन में प्राइमरी डाटा क्यों कलेक्ट हो रहा है, क्योंकि वो फर्स्ट टाइम कलेक्ट करवा रहे हैं. कोई भी ऐसा डाटा जो वो फर्स्ट टाइम कलेक्ट करा रहे हो, जो अभी तक कलेक्ट नहीं हुआ, वो किसको बोलेंगे, अपने लोकल सोर्सेस को, करस्पोंडेंट्स को. वो डाटा कलेक्ट करके उनको सेंड कर देंगे. समझ आया स्टूडेंट. नेक्स्ट वन, इंफॉर्मेशन थ्रू मेल क्वेश्चनियर. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मेल क्वेश्चनियर. इन दिस सिचुएशन इन्वेस्टिगेशन प्रिपेयर्ड ए क्वेश्चनियर. क्वेश्चनियर मीन्स अ लिस्ट ऑफ क्वेश्चन. ये इस सिचुएशन में क्या होता है, एक पेपर बना लिया जाता है और उस पेपर को फिल करने के लिए दे दिया जाता है, और इन्फॉर्मेशन उनसे क्लिक भरा लेते हैं. फॉर एग्जाम्पल आपके जितने भी स्टूडेंट्स ये पेपर होते हैं, आपके एग्जाम यही है, इन्फॉर्मेशन थ्रू मेन क्वेश्चन ईयर. आपको क्या करते हैं, एक क्वेश्चन बनाते हैं, सेट ऑफ क्वेश्चन, उसको क्वेश्चन पेपर बोलते हैं, और डिफरेंट स्टूडेंट्स को हमने डिस्ट्रीब्यूट किया और आपसे हमने इन्फॉर्मेशन ले लिया.
आई थिंक इट इज क्लियर टू स्टूडेंट्स। ऐसी विलेजेस में सपोज दैट विलेजेस में कोई इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है आपको, आपने एक क्वेश्चन ईयर बना रखी है, क्वेश्चन ईयर बनाने के बाद आपने क्या किया, उसको मार्केट में या जहां पर भी आप डाटा कलेक्ट करने जा रहे हो उसको डिस्ट्रीब्यूट किया, देन आफ्टर उन लोगों ने उसको फिल कर दिया और इन्फॉर्मेशन निकल गई। आई होप दिस इज क्लियर। इन्फॉर्मेशन थ्रू मेल क्वेश्चन ईयर, क्लियर। इसकी को डिमेरिट है स्टूडेंट्स, जहां पर अनएजुकेटेड पॉपुलेशन है वहां ये अप्लाई नहीं हो सकता। आप वहां से कैसे उनको, आप सपोज दैट किसी पर्सन को आपने दिया और उसको पढ़ना नहीं आता, तो वो हाउ कैन दिस फिल द फॉर्म, वो इस फॉर्म को नहीं भर सकता। उस सिचुएशन में ये वाला मेथड अप्लाई होगा, क्वेश्चन ईयर थ्रू इन्यूमरेटर्स। इन्यूमरेटर्स हेल्पर होता है बेटा। सपोज दैट आप एक ऐसे रूरल एरियाज में गए जहां पर अनएजुकेटेड पर्सन है और मैंने आपको टास्क दिया कि आपको एक डाटा कलेक्ट करके लाना है, आपको लोगों के बिहेवियर को कलेक्ट करना है, आपको उनसे इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है और आपको 1000 रूरल एरियाज में 1000 पर्सन के पास जाना है। इट इज ए वेरी बिग टास्क। अब 1000 पर्सन के पास आप गए तो आप इन्यूमरेटर होंगे, मे बी जो एजुकेटेड पर्सन होगा उसको आपने क्वेश्चन ईयर दी, वो फिल कर देगा उसको और इन्फॉर्मेशन आपने ले ली। बट बहुत से पर्सन ऐसे आएंगे कि सर हम तो थम करते हैं, हमसे तो मतलब ही और सी इज नॉट एबल टू रीड एंड राइट एनी लैंग्वेज और ही इज इलिटरेट पीपल। इन इलिटरेट सिचुएशन पॉपुलेशन की सिचुएशन में क्या करोगे, आप खुद उसको उसके आप इन्यूमरेटर बन जाओगे कि ठीक है मैं क्वेश्चन पढ़ता हूं आप उसके आंसर बताना। आई होप दिस इज क्लियर। इस सिचुएशन में क्या है कि आप इंफॉर्मेशन ले रहे हो, किससे ले रहे हो, बाय द हेल्प ऑफ क्वेश्चन ईयर बट थ्रू इन्यूमरेटर। इन्यूमरेटर मीन्स हेल्पर ऑफ द पर्सन, उस पर्सन का एक हेल्पर बन जाता है जिसको रीड एंड राइट नहीं करना आता। सो स्टूडेंट्स दिस द मेथड ऑफ कलेक्टिंग ऑफ प्राइमरी डाटा। अब इट इज डिपेंड ऑफ यू विच डाटा आर विच मेथड आर अप्लाई टू यू फॉर कलेक्शन ऑफ डाटा। तो ये आप लोगों पे डिपेंड है और ये आपकी प्रॉब्लम्स पे डिपेंड है कि विच डाटा कलेक्टेड बाय विच मेथड्स यूज बाय इन्वेस्टिगेशन। इट इज क्लियर टू स्टूडेंट। डायरेक्ट पर्सनल इन्वेस्टिगेशन वेरी सिंपल, जब इन्वेस्टिगेशन खुद ऑन द स्पॉट प्रेजेंट हो जाए और डाटा खुद कलेक्ट करे। ये इसकी फीचर्स है कि ये केवल वहीं अप्लाई हो सकता है जहां पर एरिया बहुत छोटा हो, क्योंकि वाइडर एरिया में ये पॉसिबल नहीं हो सकता। इट इज क्लियर। क्योंकि कोई पर्सन है उसको मैंने टास्क दिया कि आपको सपोज दैट 10,000 लोगों का डाटा लाना है, तो उसको तो कई महीने लग जाएंगे। इट इज क्लियर टू स्टूडेंट। सो ये बहुत छोटे एरिया में अप्लाई हो सकता है। इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन, जब ये पॉसिबल ना हो तो इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन होता है। नेक्स्ट वन, इन्फॉर्मेशन फ्रॉम लोकल सोर्स ऑफ करेस्पोंडेंट्स। इसमें गवर्नमेंट एजेंसियां यूज करती है, कोई अपना एजेंट बैठा देती है और उन एजेंट से इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम लेती रहती है। इन्यूमरेटर थ्रू मेल क्वेश्चन ईयर, एक क्वेश्चन ईयर बनाई जाती है विच इज द सेट ऑफ क्वेश्चन और देन आफ्टर गेट द इन्फॉर्मेशन। लास्ट वन, क्वेश्चन ईयर थ्रू इन्यूमरेटर, इसमें ज्यादा डिफरेंस नहीं है। इट इज अप्लाइंग वेयर इलिटरेट पॉपुलेशन एंड इन्यूमरेटर इज अ हेल्पर ऑफ द पर्सन दोज आर नॉट एबल टू रीड एंड राइट एनी लैंग्वेज। सो स्टूडेंट्स आई होप दिस इज द एंडिंग टाइम ऑफ द वीडियो, टूडेज वीडियो, एंड टूडे टुमारो वी विल डिस्कस कंटिन्यू दिस चैप्टर कलेक्शन ऑफ डाटा। थैंक यू सो मच स्टूडेंट्स, एंड आई एम अगेन says that if you have any problem related to statistics, please you can contact me. Thank you so much 11th class.